મીટિંગ યોજાઈ હતી જેમાં જનલોક પ્રતિષ્ઠાન સંગઠનના ચેરમેન શ્રીમતી સુનંદા કદમ મેડમ અને ગુજરાત કમિટીના સભ્યો હાજર રહ્યા હતા લગભગ એક હજાર માર્ગદર્શન આપ્યું હતું તારીખ ઓગણીસ એક બે હજાર પચીસના રોજ સાકરદાર રૈજીભાઈ ચાવડાની વાડીમાં પીએસએલ નિવેશકોની મીટિંગ યોજાઈ હતી જેમાં નિવેશકોના નાણાં પરત મેળવવા લડત ચલાવી રહેલા સુનંદા કદમ મેડમે સુંદર માહિતી આપી લોઢા કમિટીની નિમણૂક થયા પછી સદર કમિટી નિવેશકો માટે કશું જ વિચારતી નથી ત્રેવીસ દસ બે હજાર ચોવીસના સેબીના રિપોર્ટ મુજબ નિવેશકોના બે હજાર સોળથી આજ દિન સુધી એક કરોડ રૂપિયા ચૂકવવામાં આવ્યા છે અમોએ કંપનીની ગેરકાયદે વેચાતી સંપત્તિ બચાવી છે જેના દ્વારા નિવેકો નાણા નાણાં કરી શકાય જનલોક પ્રતિષ્ઠાન સંગઠન ઓસ્ટ્રેલિયા સંપત્તિ લડાઈ જીતી પરત અપાવવા મહેનત કરી રેકોર્ડ મુજબ હોવા છતાં નાણા પરત કરવામાં સેબી તથા લોઢા કમિટી છેલ્લા દસ વર્ષથી નિષ્ફળ રહી છે ત્યારે માંગણી છે કે નિવેકો નાણા પરત કરવા સેબી અને લોઢા કમિટી સંપત્તિ વેચી ના શકતી હોય તો સુપ્રીમ કોર્ટ और कोई विकल्प विचार उन्नीस जनवरी को आज गुजरात में वडोदरा में मीटिंग रखी है कि जो कानूनी प्रोसेस चल रहे जनलोक जन लोक प्रतिष्ठान के माध्यम से पी एस निवेशकों के लिए उसके बारे में हम डिस्कशन और आगे की प्रोसेस करने की जो प्रोसेस करेंगे उसके लिए इकट्ठा हो गए थे तो हमारा पहला मुद्दा था कि हमारे जो क्लेम है एक्नोलॉजमेंट डेथ अलॉटमेंट लेटर आफ्टर नेम करेक्शन ये जो है वो से भी की तरफ से प्रोटर पे नहीं लिया गया है तो उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए प्रोसेस होनी चाहिए दूसरी बात है कि उन्होंने रिपोर्ट दाखिल किया है चौबीस एक दो हज़ार चौबीस तेईस एक दो हज़ार चौबीस को सुप्रीम कोर्ट में तो उसमें उन्होंने ढाई हज़ार से उन्नीस हज़ार तक पेमेंट बांटा है तो वो पेमेंट हमें पूरा नहीं मिला है पूरे कस्टमर को हमें नहीं मिला है और जो प्रॉपर्टी गैर कानूनी बेची जा रही है उसके ऊपर लोढ़ा कमेटी ने ध्यान देना चाहिए बहुत जगह गैर कानूनी पी एस एल की प्रॉपर्टी एम आर नंबर लगते हुए भी बेची जा रही है उसके ऊपर भी एक्शन होना चाहिए तीसरी बात है कि जो निवेशक है अभी मुठ्ठी में जीव मुट्ठी में लेकर बैठे हैं क्योंकि अभी भी आ, हमारी जो समस्या हम सुप्रीम कोर्ट में डाल रहे हैं, तो हमारी समस्या के ऊपर सोल्यूशन नहीं निकल रहा है से भी सुप्रीम कोर्ट को गुमराह कर रहे हैं। हमारी समस्या कोर्ट के सामने नहीं आने दे रही तीसरी बात है कि हमारी जो प्रॉपर्टी है ऑप्शन प्रोसेस जो कोर्ट ने उनके ऊपर सौंपा है लोडा कमेटी के ऊपर तो जो प्रॉपर्टी है एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी ली थी पी में लेकिन अभी कमर्शियल प्रॉपर्टी हो गई तो ये प्रॉपर्टी का ऑप्शन सही तरीके से कमर्शियल रेट में होना चाहिए और ये जल्दी होना चाहिए क्योंकि लोग अभी बहुत त्रस्त हैं सभी को और सभी का जो क्लेम डिस डिसबर्समेंट है सभी जो क्लेम डिसबर्समेंट कर रहे हैं तो पूरा क्लेम डिसबर्समेंट उनके साइड पे आना चाहिए सभी के साइड पे से ने डालना चाहिए क्योंकि हमने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को भी लेटर लिखा है क्योंकि हमें पता चले कि ये पेमेंट कहाँ जा रहा है कितने लोगों को बांटा जा रहा है किन लोगों को नहीं मिल रहा है ये सब हमें हमें पता चलना चाहिए यही हम सभी को भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं और दूसरी बात हम सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारा जो अभी तक सभी ने जितना पेमेंट बांटा है तो उसमें से 50 परसेंट पेमेंट ऑस्ट्रेलिया से जनलोक प्रतिष्ठान ने लाया है तो आपके माध्यम से हम सभी पी एस एल निवेशक माननीय सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध करते हैं कि निवेशकों को कहना जो कहना है सुन निवेशकों का कहना सुनने के लिए जनलोक प्रतिष्ठान को सुप्रीम कोर्ट ने एक सेपरेट डेट देना चाहिए इतना ही हमारा कहना है क्योंकि हमारे पास बहुत सारे सबूत है धन्यवाद